तो गाइस अब हम मानने वाले हैं डम्बल प्रेस, यानी कि डम्बल से एक्सरसाइज करने वाले हैं हम बाइसेप की। तो ये रही ट्राइसेप, तो ये रही बाइसेप की एक्सरसाइज। अब मैं आपको दिखाऊंगा, मेरे पास डम्बल 2 पे हुए हैं, देखते हैं भाई। ये देख भाई, ये रहे मेरे पास डम्बल। अब देख लो भाई, आप 5 किलो किएगा ताही 5 किलो होगा, ठीक है। तो ताही कैसे करिए आप, सीधे खड़े होइए, 1 2 3 4 5, यानी कि आपको ऐसे ही करने सारे के सारे, ठीक है। तो हम ऐसे ही करेंगे। तो दूसरी बात, आपको अगर डंबल करना है, यानी कि अगर आपको यहाँ से एक रोड फंसा लेनी है आपको आपने, तो 1 भाई पता कर जाए भाई सबको फाड़ देंगे यार। काफी बेस्ट भाई, देख ले भाई, क्या भाई, क्या यार थक गया। भाई मैं एक्चुअली दिखाता हूँ, अपनी बॉडी को भी अंदर से भी दिखाता हूँ। तो भाई, तो ये रही चेस्ट। भाई कैसी वीडियो लगी आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। लाइक करें इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियो, चैनल को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप सभी लोगों के साथ, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं आपको ऐसी वीडियो के लिए, बाय बाय दोस्तों।